अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल चमन टीवी के रोड। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जितने भी नए यूट्यूबर हैं या नए टिकटॉकर्स हैं वो ना मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ रहे थे कि भाई हम फ़नी साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने सोचा कि एक एक बंदे को बताने से बेहतर है कि मैं एक वीडियो बना देता हूँ और अपने चैनल पे अपलोड कर देता हूँ। चलो, और लोगों का भी भला हो जाएगा और जो पूछ रहे हैं उनको भी। तो उसके लिए दोस्तों हमें करना क्या पड़ेगा, मैं ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करूँगा। हाँ, मतलब छोटी सी वीडियो में बहुत बड़ी मालूमात मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हम आएंगे अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद हम यहाँ पे कर लेते हैं, ये हमने सर्च करना है कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट ऐप्स। जैसे ही हम इसे सर्च करेंगे दोस्तों, तो इनमें से आप कोई भी ऐप जैसे ही डाउनलोड करेंगे ना, ठीक है, तो उसमें आपको बहुत सारे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। मैंने ये वाली ऐप डाउनलोड कर रखी है, नाइगेरिया कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स, ठीक है। मैं इसे ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैं इसे यहाँ से कर लेता हूँ ओपन, और जिस बंदे को समझ ना आए उसके लिए मतलब मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी पे दे दूंगा, तो आप वहाँ पे भी जाके चेक कर लीजिएगा। अगर आपको मतलब यहाँ से ना मिले तो आप लिंक के ज़रिए जा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको प्ले करके एक दो साउंड सुना देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। ये मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है, इसलिए मतलब ये यहाँ पे दोबारा प्ले नहीं हो रहा है। मैं कोई साउंड देखता हूँ जो नहीं दोस्तों, ये यहाँ पे प्ले नहीं होंगे क्योंकि ये ऑलरेडी ये देख रहे हैं ना आप। साउंड इफ़ेक्ट वाज सक्सेसफुली सेव्ड टू यूर ऑडियो डायरेक्टरी, ऑडियो साउंड इफ़ेक्ट, ओपन माय फाइल फ्रॉम होम स्क्रीन, क्लिक ऑन ऑडियो, क्लिक ऑन साउंड इफ़ेक्ट फोल्डर और यू गो टू स्टोरेज। समझ में आ रही है बात? मकसद वो ये बता रहे हैं कि आपके ये साउंड ऑलरेडी डाउनलोड हो चुके हैं, आप वहाँ से जाके इसे, उन्होंने लोकेशन बताई है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो, जो एक छोटी सी वीडियो थी और लेकिन बहुत बड़ी इन्फॉर्मेटिव थी आप लोगों के लिए। तो दोस्तों, मैं इसका लिंक यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। कॉपी करने के बाद मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी से कर दीजिएगा, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।